कोल्ड ड्रिफ्ट नामक कफ सिरप सेवन कर मध्यप्रदेश में 11 शिशुंकर मृत्यु पर औषध सेवन परामर्श देथिबा डाक्तर गिरफ होइछन्ते। छिंदवाड़ार क्लिनिक पाराशियार शिशु डाक्तर प्रवीण सोनी को पुलिस गिरफ करिछि। एथिसहित मध्यप्रदेश सरकार श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स नामक कंपनी विरोध में रुजु करिछन्ते मामला। ए फार्मा कंपनी कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप प्रस्तुत करिथाय। ए कंपनी अछि तमिलनाडुर कांजीपुरम जिल्ला रे। सेपटे कंपनी विरोध में कड़ा एक्शन नेबाकू तमिलनाडु सरकार को सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन अनुरोध करिछि। विधिवत भाव में चिठी लिखाଯିବ। सेपटे प्रसंग में केंद्र स्वास्थ्य सचिव समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल स्वास्थ्य सचिव और ड्रग कंट्रोलर सहित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रे कथा हेबे। कफ सिरप व्यवहार और प्रस्तुति नहीं कथा हेबे। 11 शिशुंकर मृत्यु पर कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को 11टी राज्य बैन कर सारे। 48.6% डाइथिलिन ग्लाइकल नामक एक पदार्थ रही है बहुत विषाक्त। तेणु ये कफ सिरप सेवन कर शिशुंकर मृत्यु होता जमापड़ी। आगु 10 राज्य यह औषध को बैन कर सारी। केरल निषेध कर बिक्री बंटन उपर निषेधादेश जारी कर केरल सरकार। मध्यप्रदेश और राजस्थान में औषध व्यवहार कर 11 शिशुंकर मृत्यु होता अभियोग होइछि। कोल्ड ड्रिफ्ट सेवन करी शिशु मृत्यु पर समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल कफ सिरप व्यवहार मार्गदर्शिका जारी करथिले केंद्र सरकार। 2 वर्षर कम बयसर शिशु को कफ सिरप न देबा एवं 5 वर्षर कम बयसर पिलांकु कफ सिरप खाइबाकू साधारण भाव परामर्श न देबाकू स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षरु परामर्श दिया जायथिला। विशेषज्ञों कहवा कथा कोल्ड ड्रिफ्ट रे डाइथिलिन ग्लाइकलर बा डीजी मात्रा 0.1% अधिक रहिले छोट पिलांको किडनी को यह प्रभावित करिथाय। बाजार रु एही सिरप किनिबा बेले डीजी मात्रा 0.1% अधिक थिले ताहाकू न किनिबाकू परामर्श दैछन्ते। कफ सिरप रे डीजी मात्रा अधिक रहिले ताहा अपमिश्रण बोली धराजिवो। 2023 मसिया रे एपरि कफ सिरप पी जिम्बावे अनेक शिशुंकर प्राणहानि होइथिला। पर अमेरिका सरकार कफ सिरप बैन करथिले। तेणु 2 वर्षरु कम छोट पिलांको कफ सिरप डाक्तरंको परामर्श रे देबाकू विशेषज्ञ परामर्श दैछन्ते। डॉक्टर श्रीकांत धर वरिष्ठ चिकित्सक आम सहित फोन लाइन रे जोड़ी होती आलोचना करबा। डॉक्टर धर आपन को स्वागत करुछि आलोचना को। डॉक्टर धर गोटे सांघातिक कथा सामना को आसुछि आपनकर प्रतिक्रिया मध्ये आमे सकाळु सुनुछु। प्रकृति रे कोल्ड ड्रिप सिरप रे एम्ति कोन रहिछि जहा को बैन करा दैछि एवं बड़ कथा हला एथिरे को मात्रा अधिक रही जो शिशुंकर मृत्यु हुई 11 शिशुंकर मृत्यु है जहाँ पर अनेक राज्य सरकार ए कफ सिरप को बैन कर। डॉक्टर धर आप शुणी पार्छन्ति मते? हाँ शुणी पार्छि। आपण देखंतु डीजी रो मात्रा नॉर्मली कोनोसी कोल्ड ड्रिंक रे जो कोनोसी कफ सिरप रे रहिबा कथा नुहे। नॉर्मली ग्लिसरीन होची तार एमोलिएंट जोतरे की से औषधीय गुण एवं देह पे क्षतिकारक नुहे। किंतु असाधु व्यवसायी माने नॉर्मली ग्लिसरीन बदल रे डीजी व्यवहार करंदी डाइग्लिसराइल ग्लाइकल किमा एथिल ग्लाइकल जोड़ा का परसेंटेज जदि 0.1% रु अधिका हैला ताले एटा किडनी को प्रभाव पड़े। छोटो छुआ मान को जेहेतु बॉडी सरफेस एरिया कम थाए जदि अधिक मात्रा रे डीजी थे आपण जो कोल्ड ड्रिंक कथा कहउछन सेतरे पाखापाखि 40% पर्यंत डीजी रहउतला जोड़ा कि निहाती पक्षे किडनी को बहुत बेसी अफेक्ट करा। माने जो माने असाधु व्यवसायी ग्लिसरीन बदल रे डीजी व्यवहार करंती एवं यहा द्वारा किडनी अफेक्ट हुए। तेणु विगत 2023 रे जिम्बाब्वे रे जाम्बिया रे मध्य एमती 200 रु 300 मृत्युवरण करते से अमेरिकन एवं यूरोपियन कंट्री गुड़िक यही एमोलिएंट थिबा जो कफ सिरप उपरे रहिता देश कर इंपोर्ट करना एवं इंडिया रु मध्य आगुरी एमती हेइतला एटा। तेणु से सतर्कता अवलंबन करिया कथा जने जो कफ सिरप किनिला बेले देखिबार अछि आमे केते मात्रा रे डीजी रहउची। नॉर्मली डीजी रहिबा कथा नुहे। तेणु जने साधारण लोक तो जानि परिबनी किंतु किबा या उपरे निश्चय सरकारी कळ ता उपरे व्यवस्था करिया कथा। डॉक्टर धर जो पेडियाट्रिक डॉक्टर मध्य यहा को प्रेस्क्राइब करिथिले जो शिशु को देइथिले जदिओ से धरा पड़िछंती ये गोटे सांघातिक कथा नुह कि जेतेबेले गोटे शिशु डाक्टर एभଳି एक कफ सिरप को प्रेस्क्राइब करछंती छोट शिशुटी पाई से मध्ये ए सब दिग उपरे टिके ध्यान देबार आवश्यकता थिला निश्चय। देखो आम जिते कौन औषध लिखुता ता भितर जो मेन कंपोनेंट जोड़ा कफ सिरप थाए से देखती ता भितर एमोलिएंट केते कौन अच्छी सब प्राय जना न था से जिते प्रोसेसिंग हुए कि जिते मार्केट को आसे ता पूर्व से चेक होगी आसी थाए।
तेणु Okay. यह जड़े डाक्तर कि साधारण लोक जाना बहुत डिफिकल्ट नॉर्मली आम जाना कथा ता भितर कौन अच्छी जोड़ा जोड़ा ना किंतु असाधु व्यवसायी माने ग्लिसरीन बदल में डीजी मिसई दी था जना पड़े ना तेणु जदि से कौन शिशु निए किडनी अफेक्ट हुए तेणु प्राय कौन भी कफ सिरप रे डीजी मात्रा रहे ना तेणु एमाने जेतु असाधु व्यवसायी मैंने मिसई से बैच री थी कि जिते जन व्यवहार कर क्षतिकारक हो पारे तेणु आम जो कफ सिरप कहूँ नॉर्मली वायरल इन्फेक्शन हो कि कौन चेस्ट इन्फेक्शन हेले कफ सिरप जोटा दि जाए डाक्तर परामर्श अनुसार देवे जेहेतु छोट छुआ 2 वर्ष रु छोट से बॉडी सरफेस एरिया बहुत कम थाए से क्षेत्र में बेसी प्रभाव पड़ी था कुप्रभाव पड़ी था तेणु निश्चय डाक्तर परामर्श अनुसार कफ सिरप देवा कथा जो निहाती दरकार अच्छी देवा कथा 5 वर्ष रु छोट शिशु मान क्षेत्र भी सतर्कता अवलंबन करने दरकार अच्छी कारण एगुड़िक मात्रा अच्छी केते अच्छी मात्रा अधिक अच्छी कि नहीं सेटा भी जानवा भी दरकार अच्छी तेणु मो कहवा दरकार अच्छी जब दरकार नहीं कफ सिरप आप ओभर दि काउंटर दिंतु नहीं डाक्तर परामर्श अनुसार दिंतु एवं कंपोजिशन जब देखिकी दि जाए जो डीजी मात्रा जमी आप 0.1% ही केवल आम टॉलरेट कर छोट छुआ मैंने स्पेशली बड़ मैंने अधिका टॉलरेट करेंगे ताठू अधिका थे छोट छुआ मान बिल्कुल दिंतु नहीं एवं ओभर दि काउंटर कफ सिरप देवाटा टे बैन लगे दरकार अच्छी मुझे आशा कर बहुत धन्यवाद डॉक्टर धर आम सहित जोड़ी वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर श्रीकांत धर ए संपर्क में आम अधिक आलोचना करूँ।